हेलो दोस्तों, काव्या किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे अदरक के लड्डू। तो उसके लिए देखिए हमने ये अदरक लिया है। यह अदरक खांसी जुकाम में बहुत फ़ायदा करती है। तो इसके लिए हमने ये 250 ग्राम अदरक लिया है। इसको हमने अच्छे से धुल के इसको छील लिया है। और ये हमने गुड़ लिया है, तो इसको हम गुड़ से बनाएंगे। 1 कप हमने दूध लिया है, देसी घी और ये इलायची पाउडर। तो सबसे पहले हम अदरक को छोटा छोटा कट करके इसको हम अच्छा सा एक पेस्ट तैयार करेंगे। तो हम इसमें दूध डाल के थोड़ा थोड़ा तो इसका हम पेस्ट तैयार कर ले रहे हैं। ये देखिए मैंने एक कढ़ाई ले ली है। तो इसमें हम ये 1 चम्मच के करीब घी डाल दे रहे हैं। और ये हमने अदरक का पेस्ट है, इसको हमने तैयार कर लिया है। तो इसको अब हम भूनेंगे। ये देखिए घी गर्म हो चुका है। तो इसमें हम ये अदरक का जो हमने पेस्ट तैयार किया है ये हम डाल देंगे। इसको हम अच्छे से भून लेंगे। तो हमें इसे जब तक भूनना है जब तक इसका अच्छे से पानी नहीं सूख जा रहा है, तब तक हमें ये अदरक भून लेना है। तो हम इसी तरह चलाते हुए इसे भून लेंगे। इसकी फ्लेम हम एकदम लो रखेंगे। ये देखिए काफ़ी हद तक इसका पानी सूख चुका है। इसे हम एकदम लो फ्लेम पे ही चला रहे हैं और लगातार चलाते रहेंगे ताकि अच्छे से पानी सूख जाए। अब इसको और अच्छा समय सुखा लेना इसका पानी। ये देखिए अच्छे से भून चुका है। इसने घी भी अच्छे छोड़ दिया है किनारे किनारे। हम गैस ऑफ कर दे रहे हैं और इसको ठंडा कर लेंगे हम पहले। ये देखिए अदरक का पेस्ट एकदम ठंडा हो गया अच्छे से। और इसमें हम ये इलायची पाउडर हमने जो लिया है ये हम डाल देंगे। और ये गुड़ जो हमने लिया है अच्छे से इसको मिक्स कर लिया था, इसको डाल के हम अच्छे से मिक्स करेंगे। गुड़ की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकती हैं। और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे दोनों को। ये देखिए गुड़ मिक्स करके फिर इसको हमने फिर से अच्छे से भून लिया है। गुड़ का चाशनी हमने इसलिए नहीं बनाई थी कि उससे थोड़ा ये काफ़ी कड़ा हो जाता है। तो इसलिए हमने गुड़ मिक्स करके पहले हमने अदरक पीस ठंडा कर लिया था उसका पेस्ट। भूनने के बाद फिर उसमें हमने गुड़ मिक्स करके इसको हमने फिर से भून रहे हैं। तो इसको हम 10 मिनट हो गया भूनते भूनते। और देखिए अभी अच्छे से गुड़ छोड़ दिया है। गुड़ ने और अदरक ने भी देखिए घी छोड़ दिया है। तो इसको अभी हम अच्छे से भून करके तब हम ठंडा करेंगे। उसके बाद हम इसके लड्डू तैयार करेंगे। तो इसमें थोड़ी सी हमने ये जो सफ़ेद तिल डाला है थोड़ा सा, ताकि इसका थोड़ा सा देखने में भी अच्छा लगेगा, फ्लेवर भी अच्छा आएगा खाने में। और तो इसको हम भून लिए। देखिए अच्छा सा भून भी गया है ये। तो इसको हम इसको निकाल लेंगे। तो आप चाहें तो इसकी बर्फ़ी भी जमा सकती हैं, पर हम इसके लड्डू तैयार करेंगे। तो इसको हम गैस ऑफ करके अब ठंडा करेंगे इसको हम। ये देखिए ये अच्छे से ठंडा हो गया। तब हम इसके छोटे छोटे लड्डू तैयार करेंगे। इसमें हमने थोड़े से ये सफ़ेद तिल डाले थे, तो इसको हमने 1 चम्मच के करीब डाले छोटे। आप चाहे तो स्किप भी कर सकती हैं, पर इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और देखने में भी अच्छे हैं लगते हैं। खाने में तो टेस्टी होते ही हैं। तो देखिए हम ऐसे करके लड्डू बना ले रहे हैं। ये बहुत सॉफ्ट, बहुत जल्दी से बन जाते हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी होते हैं ये। इसमें घी है तो घी हमने 2 चम्मच डाला था। आप चाहे तो इसमें 1 चम्मच घी डाल सकती हैं। तो इस टाइप से हम लड्डू बना लेंगे। तो लड्डू की साइज आप छोटी बड़ी अपने हिसाब से रखिए। ये देखिए सारे लड्डू बन के तैयार हो गए हैं। तो ये बहुत आसानी से बन गए, बहुत अच्छा। और ये खाने में बहुत टेस्टी होती हैं। और साथ में ये सर्दी जुकाम में तो फ़ायदेमंद होते ही हैं। तो इसमें तिल की हमने 1 चम्मच के करीब तिल डाला है। तो अगर आप चाहें तो स्किप भी कर सकती हैं। ये देखिए ये अदरक के लड्डू बन के तैयार हो गए हैं। ये खाने में तो टेस्टी होते हैं, साथ में हेल्दी भी बहुत होते हैं। तो अदरक जो है हमारे शरीर के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। तो ये हमें सर्दी जुकाम है, जो खांसी है, इसमें बहुत फ़ायदेमंद होती है। और साथ में जो हमने इसे गुड़ से बनाया है, तो गुड़ भी काफ़ी गर्म होता है। तो सर्दियों में हमें गुड़ खाना चाहिए। तो अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।
अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं। आप अपने अनुभव भी हमसे ज़रूर शेयर करें। थैंक यू।